नाक से श्वास ले और मुंह से छोड़े, समझना हृदय कमजोर हो गया। समझ लेना उसकी टिकट और बोर्डिंग पास तैयार हो गया है जयराम जी की। तो क्या करना चाहिए? लहसुन का एक पीस लेके उसके 3 टुकड़े कर दे, मुंह में डाल के जरा सा दबोच के पानी पी ले, 1 2 और 1 ऊपर से उतार के फेंक दे। थोड़े दिन के बाद 3 के 3 ले, हृदय ताकतमंद होगा और हार्ट अटैक का प्रॉब्लम आने वाला होगा तो दूर से ही भाग जाएगा। जयराम जी बोलना पड़ेगा।